मार्केट मार्केट ये सब टेक्नीशियन के लड़के हैं, काम के लिए जाते हैं। आरआरबी टेक्नीशियन के लड़के भरे पूरे चारों तरफ स्टेशन में पूरी दबा कर बोले 3 लाख बढ़िया बहुत कसम से तो मजा आ जाए जोन का अगर दूसरा न भी नहीं कुछ बताया जोन करा था कि करे जाए का दिक्कत बाटे पूरी ट्रेन ही भरी है, झोपड़ी जैसी दिख रही है। बहुत सही प्लान बा, अगली बार से तो हो गया आज टेक्नीशियन का लास्ट टाइम ट्रेन चल दी लड़के खुश हो गए, लड़के खुश हो गए। काम न चल पाए। चलिए ठीक है भाई, भेज दे रहे हैं आज की वीडियो, देख लीजिए थोड़ा सा। नहीं आवत है, उसका कहाँ तक पहुँचाया बा।